तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि वन प्लस नॉट की आवाज़ को आप कैसे बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं वन प्लस नॉट का मैं फ़ोन यूज कर रहा हूँ। तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे वन प्लस नॉट के सेटिंग के बारे में बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। मैं आपको 3 सेटिंग बताऊँगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में। चलिए फ़ोन के सेटिंग में आ जाता हूँ। तो अब आपको आना साउंड एंड वाइब्रेशन में। चलिए साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाते हैं। साउंड एंड वाइब्रेशन में आने के बाद यहाँ पर आपको मीडिया को फुल कर देना है। यह अभी कम हो जाता है जिससे आपका वन प्लस का आवाज़ स्लो हो जाता है। तो अब आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ एक सेटिंग, यहाँ पर डायरेक्ट ऑडियो टर्नर दिया होगा, इस पर आपको क्लिक करना। यह रियल HD साउंड होगा, इसे आप ऑन कर देंगे। यह ब्लूटूथ ईयरफोन लगाने से शायद वर्क करता है। तो यहाँ पर 4 ऑप्शन आता है, स्मार्ट, मूवी, गेम, म्यूजिक। यदि आप नॉर्मल रखना चाहते हैं तो स्मार्ट पर रख सकते हैं रियल HD साउंड को ऑन करके। यदि आप कोई मूवी देख रहे हैं उसकी आवाज़ को क्लियर करना चाहते हैं मूवी कर सकते हैं। गेम खेल रहे हैं तो गेम पे कर सकते हैं, या तो आप म्यूजिक सुन रहे हैं तो म्यूजिक पे कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा आवाज़ आता है, या सेटिंग इसीलिए दिया होता है। नहीं तो आप नॉर्मल स्मार्ट पे इसे छोड़ सकते हैं। अब आपको बैक आना है। अब आपको आना है एक सेटिंग, चलिए और बताता हूँ। अब आपको आना है सिस्टम सेटिंग में। तो सिस्टम सेटिंग में आने के बाद एसेबिलिटी में आपको आना है। देन विजन पे, दूसरे नंबर पे यहाँ पे हियरिंग पे, तीसरे पे आ जाना है। उसके बाद एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यह ऑन करेंगे तो आपका वन प्लस का आवाज़ 100% बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो, चाहे वॉल्यूम अप डाउन हो रहा होगा, वह भी ठीक हो जाएगा। तो इसे आपको डेफिनेटली कर देना है। यहाँ पर चैनल वॉल्यूम बैलेंस या बीच में आपको रखना है। या एक और हो जाता है लेफ्ट या राइट हो तो आपके एक ही ईयरफोन में सुनाई देगा, एक में नहीं। यहीं से वह ख़राब होता है। अब बीच में रहेगा तो दोनों सुनाई देगा। तो इसे आपको बीच में कर देना। तो यह सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना। अब मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग करना जो सबसे इम्पोर्टेंट है, तो आपको आना अबाउट डिवाइस में। देन वर्जन में आना है। यहाँ पर बिल नंबर पर आपको 7 बार क्लिक करना है। 7 बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। उसके बाद आपको बैक आना है। यह आपके फ़ोन में सिस्टम सेटिंग में होता है डेवलपर ऑप्शन। तो नीचे आने के बाद आपको डेवलपर ऑप्शन दिखेगा, तो इसमें आपको आ जाना। अब आपको स्लाइड करके नीचे आना है। यह सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग यहाँ आप देख सकते हैं, एक इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का सेटिंग दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग भी आपके फ़ोन में बंद होगा, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका वन प्लस का आवाज़ 100% बढ़ जाएगा। आपका आवाज़ बहुत ही तेज़ हो जाएगा और ज़्यादा आवाज़ देने लगेगा, पहले से भी ज़्यादा। तो आपको यह तीनों सेटिंग करना। उसके बाद आपको वन प्लस का आवाज़ का प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।